हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल जॉब टू रिजल्ट पर। दोस्तों, यूपी ट्रिपल एस सी आयोग यानी कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा 2016 की जो भर्ती चल रही थी कंप्यूटर ऑपरेटर की, उसकी टाइपिंग जुलाई के महीने में 21/6/2021 को कराई गई थी। टंकण परीक्षा जून के महीने में 21/6/2021 को कराई गई थी। उसका रिजल्ट जारी कर दिया गया है। जो भी एप्लीकेंट उस टंकण परीक्षा में टाइपिंग परीक्षा में पास हुए हैं उनके अनुक्रमांक जारी कर दिए गए हैं। बहुत ही अवेटेड भर्ती है और साथ ही साथ जूनियर असिस्टेंट की भर्ती भी चल रही है, जिसका टाइपिंग परीक्षा करा ली गई है, जो कि जुलाई के महीने में समाप्त हुई थी, लेकिन उसका भी रिजल्ट अवेटेड है अभी भी, और वो भी जारी नहीं किया गया है। हो सकता है कि इस तरह से अब इसे जारी करने के बाद उसका भी रिजल्ट जारी कर दिया जाए और इस तरह से यूपी ट्रिपल एस सी आयोग ने थोड़ा स्पीड बढ़ा दी हो, क्योंकि आगे इलेक्शन भी है, ये भी एक फैक्ट है। तो देखते हैं कि आयोग के विज्ञापन संख्या 25 परीक्षा ओब्लिक 2016, जो कि 2016 की वैकेंसी है और जिसका विज्ञापन संख्या 25 था। कंप्यूटर ऑपरेटर प्रतियोगात्मक परीक्षा 2016 के अंतर्गत विज्ञापित विभिन्न विभागों में के कंप्यूटर ऑपरेटर के कुल रिक्त 79 पदों पर 79 पदों पर चयन हेतु संपन्न लिखित परीक्षा के आधार पर द्वितीय चरण की टंकण परीक्षा हेतु 515 अभ्यर्थी और पाए गए थे, मतलब क्वालिफाइड पाए गए थे। आयोग द्वारा द्वितीय चरण की टंकण परीक्षा दिनांक 21/6/2021 को आयोजित की गई थी। उक्त टंकण परीक्षा में कुल 408 अभ्यर्थी उपस्थित हुए, जो कि लिखित परीक्षा में 515 पास हुए थे, जो कि उसके बाद दूसरे चरण की परीक्षा टंकण परीक्षा में 408 अभ्यर्थी उपस्थित हुए, जिसमें से 107 अभ्यर्थी अनुपस्थित रहे। आयोग द्वारा टंकण परीक्षा में 134 अभ्यर्थियों को सफल एवं 274 अभ्यर्थियों को असफल घोषित किया गया है। टंकण परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों को की अर्हता और अभिलेखादि परीक्षण के लिए आयोग की वेबसाइट के माध्यम से पृथक से सूचित किया जाएगा। अब ये कंफर्म नहीं है कब किया जाएगा, लेकिन उम्मीद जताई जाती है कि जल्दी किया जाएगा, लेकिन कोई भरोसा नहीं है आयोग का कि कब दे, क्योंकि ये अगस्त में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा रहे थे इसकी, जूनियर असिस्टेंट की और कंप्यूटर ऑपरेटर की, लेकिन इन्होंने बहुत ही डिले कर दिया। और जहाँ तक है पैट के एग्ज़ाम का रिजल्ट है उसमें भी बहुत डिले कर दिया गया है। प्रश्नगत विज्ञापन के अंतर्गत कंप्यूटर ऑपरेटर के कुल रिक्त 79 पदों पर चयन हेतु द्वितीय चरण की टंकण परीक्षा में कुल 134 अभ्यर्थियों का परिणाम एक पृष्ठ का है, जो कि गोपन अनुभाग आयोग के पत्र दिनांक 6/10/2021 द्वारा संसूचित है, एतद द्वारा प्रकाशित किया जाता है। इसका नीचे इसके सचिव हैं श्री आशुतोष मोहन अग्निहोत्री। तो जो कि अनुक्रमांक दिए गए हैं, रोल नंबर दिए गए हैं, जो अभ्यर्थी पास हुए हैं, कुल 134 अभ्यर्थी हैं जो पास हुए हैं, उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए भी अलग से सूचित कर दिया जाएगा। ये रोल नंबर हैं 134 अभ्यर्थियों के, आप इसको वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। तो कहीं ना कहीं ये पॉजिटिव रिजल्ट है, देखते हैं जूनियर असिस्टेंट का भी, और हो सकता है कि पैट का रिजल्ट जारी करने के बाद लेखपाल की भर्ती भी तुरंत आ जाए। दोस्तों, अगर हमारी खबर और हमारी सूचना अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।